बड़े बड़े एंगुलर बिल्डिंग्स आखिर भूकंप के असर को कैसे झेल लेते हैं? जैसे थाईलैंड की ये 60 मंजिला बिल्डिंग, जब 7.7 मैग्नीट्यूड का भूकंप आया तो पूरी इमारत हिल रही थी। यहाँ तक कि ऊपर स्विमिंग पूल का पानी उछलकर नीचे गिर गया। लोग घबरा गए, लेकिन बिल्डिंग नहीं टूटी, बस लहराई। और यहीं से शुरू होता है असली कमाल। इसका राज है नीचे लगी अदृश्य तकनीक, लीड रबर बेयरिंग LRB, एक हाईटेक बफर जो बिल्डिंग और जमीन के बीच फिट होता है। जब भूकंप के झटके आते हैं तब ये लचीली रबर बेयरिंग उन्हें सोख लेती है और ऊपर की बिल्डिंग को गिरने नहीं देती। सबूत भी है, ये टॉय मॉडल एक बिना LRB के कांप रहा है तो दूसरा स्टेबल खड़ा है, पानी भी नहीं छलका। इसी को कहते हैं स्मार्ट इंजीनियरिंग, जो जिंदगी बचाने के लिए खामोशी से काम करती है।